हेलो फ्रेंड्स, आज आपको हम लोग दिखाने जा रहे हैं कि बर्ड का मेल और फीमेल कैसे जान सकते हैं। अगर आप लोग अभी तक वीडियो को सब्सक्राइब और लाइक नहीं किए तो जल्दी से कर दीजिए और हमारे वीडियो को लास्ट तक देखिए। अभी मैं दिखाने जा रहा हूँ कि मेल और फीमेल कैसे जान सकते हैं। फ्रेंड्स, ये जो आप दो बार दिख रहे हैं, मैं अपना कॉलोनी से लाया हूँ। व्हाइट वाला है मेल और ब्लू वाला है फीमेल। फ्रेंड्स, ये जो आप दिख रहे हैं, ये मैं मेल को पकड़ा हूँ जो कि इधर थे। ये जो आप दिख रहे हैं, ये करीब 2 साल का हो चुका है। क्या कोई भी उसका नाक ब्लू और ब्राउन कलर का थोड़ा थोड़ा है। उसका आँख के पास एक रिंग है, ये देख सकते हैं आप। ये रहा देखिए। देखिए, इससे आप जान सकते हैं कि ये मेल है। देखिए, ये थोड़ा थोड़ा ब्लैक हो गया है और फीमेल का ऐसे नहीं होता है, जो कि ये मेरा फीमेल है। फ्रेंड्स, मैं एक फीमेल को पकड़ा हूँ और इसका नाक देखिए, थोड़ा पिंक पिंक दिख रहा है। उसका ये देखिए विंग पूरा प्लेन है। मेल में ऐसे नहीं था देखिए दोस्तों, और फीमेल में पूरा प्लेन है देखिए। फ्रेंड्स, आप लोग अभी तो जान चुके होंगे कि मेल और फीमेल कैसे जाना जाता है। अगर आपको कुछ डाउट है तो कमेंट्स में जरूर लिखिए। ओके बाय फ्रेंड्स। आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो जरूर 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 लाइक दीजिए और कमेंट में जरूर लिखिए। ओके बाय।